Alright, so hey guys, what up everybody? It is your pro PSF gamer. Welcome guys with a new वीडियो और हमारा इंट्रो वक्त। और जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे हैं, ये पहला दिन वाला है, न्यू इवेंट आया है जिसका नाम है व्हाट्सअप। और पहला ही बार करिए इसमें 3000 लोग। और इसमें एक खासियत है कि आपको 5 ही दिन मिलेंगे आपको किसी को क्लेम करना, लेकिन एक चीज़ मुझे पता चला कि मुझे 5 में 6 दिन मिलते हैं। आप एक बार वहाँ पर देखिएगा, फिर आपको बैक होना, फिर वहाँ पर देखिए आपको हर एक दिन मिल जाएगा करके देखिए। हमारे पास क्रिएट आपको परमानेंट तो नहीं है, फिर देखते हैं परमानेंट ये भी धोखा देते हैं। शॉर्ट गन उठ गया तो मजा ही आ जाएगा। शॉर्ट गन उठ जा उठ जा उठ जा उठ जा। पैसा परमानेंट नहीं उठा, चलिए छोड़ दीजिए, परमानेंट उठा जाए नहीं। हमें तो स्क्रीन को देखना